हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे गुड़ वाले नारियल के लड्डू। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये खाने में भी बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक पैन, 1 बड़े चम्मच घी ऐड करेंगे। घी गर्म होने के बाद ही अब हम इसमें ग्रेट किया हुआ नारियल ऐड करेंगे। इसे हम 5 से 7 मिनट तक कंटिन्यू ऐसे ही मिक्स कर लेंगे ताकि इस नारियल का जो पानी और ऑयल है वो अच्छे से पक जाए। पाँच से 7 मिनट बाद हम देखेंगे कि नारियल काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसे हटा देंगे। इसके बाद अब हम एक कढ़ाई में 1.5 कटोरी गुड़ ऐड करेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। 2 मिनट बाद हम देखेंगे कि गुड़ काफ़ी अच्छे से उबल चुका है। ये बिल्कुल चाशनी की तरह तैयार हो गया है। अब हम इसमें फ्राई किया हुआ नारियल ऐड करेंगे। इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। काफ़ी अच्छे से हम देखेंगे कि मिक्स हो गया है। अब हम इस मिश्रण को 10 से 15 मिनट तक ऐसे ही लो फ्लेम पे पकाएंगे। दस से 15 मिनट बाद हम देखेंगे कि नारियल काफ़ी अच्छे से पक चुका है। बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है ये, और इसका जो एक्स्ट्रा पानी था वो भी पूरा जल चुका है। और इसका कलर भी आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा आया है। 5 से 7 मिनट तक कंटिन्यू हम ऐसे ही इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। पाँच से 7 मिनट बाद हम देखेंगे कि ये मिश्रण पूरी तरह से तैयार हो चुका है। इसके बाद अब हम इंडक्शन को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए 10 मिनट तक छोड़ देंगे। इस मिश्रण को मैंने एक स्टील के बर्तन में निकाल लिया है। लड्डू बनाने से पहले हाथ में थोड़ा सा घी अप्लाई कर लें, और ये मिश्रण काफ़ी गर्म रहता है तो ध्यान से आप बनाएं। ये गर्म रहेगा तभी अच्छा शेप आएगा। तो आपको जैसा शेप पसंद है आप उस शेप में लड्डू बना लीजिए, छोटा या बड़ा। इसी तरह हम बाकी के भी लड्डू ऐसे ही तैयार कर लेंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि और भी नई रेसिपीज़ के बारे में आपको पता चले।